दोस्तों, सर्दियों के मौसम में खांसी की समस्या बहुत ज़्यादा होती है। तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं खांसी की सबसे इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। ये है जस्टिसिया मदर टिंचर। इसे लेने से हर तरह की खांसी, चाहे वो सूखी खांसी हो, गीली खांसी हो, साथ में कफ निकल रहा हो, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस हो या फिर एक्यूट ब्रोंकाइटिस हो, ये हर तरह की खांसी को हमेशा के लिए ठीक कर देती है। दोस्तों, जस्टिसिया मदर टिंचर को आप 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में 2 से 3 बार लीजिए। इसे लेने से आपको 1 से 2 दिन में आराम लगने लगेगा। फिर आप इसे 15 दिन तक कंटिन्यू कीजिए। दोस्तों, जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।